তৃণমূল কংগ্রেসের উদ্যোগে প্রত্যেকটা ওয়ার্ডেই এরকম এক একটা ইফতার করছে, এবং আমরা চাই যাতে সব মানুষ আমরা একসঙ্গে মিলে এখানে থাকি এবং নিজেদের মধ্যে আলাপ আলোচনা করে আরও ডেভেলপমেন্ট কী করে কমিউনিটিতে করা যায় সেটাই আমাদের মূল লক্ষ্য। এবং এডুকেশনের ওপরে আমরা এই আমাদের ঈদে চলে যাওয়ার পর আমাদের কমিউনিটি নিয়ে অনেক চিন্তাভাবনা আছে যে এডুকেশনকে ফোকাস করে আমরা কমিউনিটিতে অ্যাওয়ারনেস করার চেষ্টা করব। कम्युनिटी डेवलपमेंट सोसाइटी के जेरे तमाम 25 अप्रैल बा मुताबिक 23 रमजानुल मुबारक के अहम मौके पर उदय बिल्ला में एक इज्तमाई दावत इफ्तार का एहतमाम किया गया। इस इज्तमाई दावत इफ्तार में कम्युनिटी के बेशतर असातिज़ा कराम के अलावा सियासी मिल्ली और सामाजिक शख्सियात ने शिरकत की। इज्तमाई दावत इफ्तार की इस तकरीब में गोपाल साहा चेयरमैन कम्युनिटी म्युनिसिपैलिटी, वाइस चेयरमैन तुषार चटर्जी, CIC शोभा तालीम मेघना मित्रा, अफसाना खातून, रेशमा जहां, अफजल खान, मास्टर सिराजुद्दीन, इंजीनियर परवेज अहमद, मोहम्मद इकबाल अंसारी, सिकंदर नाद, नजरुल हक, मोहियुद्दीन वगैरह शरीक बज्म रहे। आइए देखते हैं पूरी रिपोर्ट। আমাদের কমিউনিটি ডেভেলপমেন্ট সোসাইটি জেনারেল সেক্রেটারি আনিসুর রহমান ওর উদ্যোগে এখানে একটা আজকে রমজানের এই পবিত্র মাসে একটা ইফতার এর আয়োজন করা হয়েছিল। এখানে আমাদের কামারহাটির সকল মাস্টারমশাই থেকে শুরু করে বিশিষ্টজনেরা এসছে। আমরা তৃণমূল কংগ্রেসের উদ্যোগে প্রত্যেকটা ওয়ার্ডেই এরকম এক একটা ইফতার করছি, এবং আমরা চাই যাতে সব মানুষ আমরা একসঙ্গে মিলে এখানে থাকি এবং নিজেদের মধ্যে আলাপ আলোচনা করে আরও ডেভেলপমেন্ট কী করে কমিউনিটিতে করা যায় সেটাই আমাদের মূল লক্ষ্য। এবং এডুকেশনের ওপরে আমরা এই আমাদের ঈদে চলে যাওয়ার পর আমাদের কমিউনিটি নিয়ে অনেক চিন্তাভাবনা আছে যে এডুকেশনকে ফোকাস করে আমরা কমিউনিটিতে অ্যাওয়ারনেস করার চেষ্টা করব। আপনি দেখতেই পারবেন আমরা চাইছি যে কামারহাটির বাচ্চা বাচ্চা যেন শিক্ষাটা পায়, মানে এডুকেশন আমরা চাইছি কামারহাটিতে 100% এডুকেশন পায়। আজকেই হবে না, টাইম লাগবে। 100% এডুকেশন আমরা কামারহাটি 1-9 যে অঞ্চলটা বা 8-এর একটা পার্টের অঞ্চল সেটা আমরা দেখি ম্যাক্সিমাম এডুকেশন এখানে যেন করা যায় কামারহাটির ছেলেগুলোকে, তাদের ভবিষ্যৎ উজ্জ্বল। এটাই তো বাংলার সংস্কৃতি, কামারহাটির সংস্কৃতি। হিন্দু মুসলিম কি আরও ভাষাভাষী যা আছে সবাই আমরা এক। আমাদের পরিচয় হচ্ছে যে আমরা কামারহাটিবাসী, আমরা বাংলার মানুষ। তো সেই কারণে বলছি যে এটার মধ্যে নতুন কথা কিছু নেই, আমরা একসঙ্গে আছি, একসঙ্গেই থাকব আর একসঙ্গেই কাজ করব। তাই আজকে যখন আমি এখানে এলাম আমার একেবারেই মনে হলো না যে অন্য একটা উৎসবে এসছি, মনে হচ্ছে যেন আমার উৎসবই এসছে। এটাও তো একটা উৎসব। উৎসব বলতে এরকম যারা আজকে উপোস করে আছেন ভোরবেলা থেকে, এখন সেই উপোস ভাঙছেন, তার সঙ্গে আমরা বসে উপোস ভাঙড়া উৎসবে বসে থেকে মানে থাকতে পেরে আমরা নিজেরাই খুব গর্বিত এবং আনন্দিত। দেখি আজ ইহা পর এক ঐতিহাসিক যে আফতার কি দাওয়াত হুই হো আমারে MLA সাহেব শ্রী মদন মিত্রা কি অর্গানাইজেশন কমিউনিটি ডেভেলপমেন্ট সোসাইটি কে তহ যে হে আফতার কি দাওয়াত হুই হিস যে হ্যাঁ কৌমি একজাইতি কে এক মিসাল হো এক তরফ যে হিন্দুস্তান মে ইস তরহ কা হালাত হো রে হ্যাঁ। और हम लोग हमारे जितने भी है भाई है, हमारे हिंदू भाई है, मुसलमान भाई है, जो भी आज हम लोग एक प्लेटफॉर्म पे आके एक गेट टुगेदर हुआ है जो है दावत इफ्तार हुई है, जिसमें ज़्यादातर जो है इसमें पॉलिटिशियन भी है, बड़े बड़े बिजनेसमैन भी है, प्लस एक एजुकेशनिस्ट भी है, अच्छे अच्छे लोग जो है इसमें शामिल थे, जिनके वजह से आज जो है तमाम लोगों की जो है कोशिश का नतीजा है आज हम लोग इस कामयाबी को पहुँचे हैं। इस अफ्तार के मौके पर मुझे कहना ये है कि मदन मित्रा जी जो हैं वो इलाके में इस ढंग से पॉपुलरिटी अपनी रखते हैं और काम करते हैं और हर तरह के काम करते हैं, बिलखसूस जो है वो एजुकेशनल जो मैंने इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे बहुत ज़्यादा उनका ताल्लुक रहता है और टीचर हजरात के जो मसाइल हैं वो बहुत हद तक हल करते हैं, इसलिए उनके कहने पर उनकी आवाज़ पर जो है हम लोगों ने लबैक किया है और कहा है। और उसके साथ साथ एक बात ये भी है कि अब हमें ये उम्मीद है कि इलाके में एजुकेशन का मामला जो बहुत दिनों तक अलतवा का शिकार था वो अब जो है हमारे एक टीचर भी जो है काउंसलर हो गए हैं, बगल में हमारे बैठे हुए हैं, और ये उम्मीद की जाती है। मेघना मित्रा जो
सीआईसी हुई हैं वो मेघना मित्रा से भी अभी मेरी बातचीत हुई है। उन्होंने कहा है कि एजुकेशन का कोई भी मसला होगा आप तमाम टीचर्स हजरात से मेरी गुजारिश है कि आप लोग हमारे सामने पेश कीजिए और मैं अब भरपूर कोशिश करूँगी कि कमट्टी में जो एजुकेशन के मसाइल बहुत पुराने हैं और हल तलब हैं उनको हल करने की ज़रूरत है उसमें मैं आप लोगों को पूरा जो है सहयोग दूंगी। ये उन्होंने वादा किया हम लोगों से, इससे हम लोगों को बड़ी खुशी हुई है। कमट्टी में एक इंग्लिश मीडियम मदरसा, एक इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल की बात हुई है। मैं खुद मेरे वार्ड में सगदत्तो स्कूल जो है सगदत्तो हाई स्कूल उसके टीचर से भी मैं बात किया हूँ। मैं MLA विधायक जो हमारे हैं मदन मित्रा साहब उनसे बात हुई है, स्वागत राय साहब से बात हुई है, उन्होंने वो लोग भर्तो बसु से भी बात की है। एक लेटर हम लोग कल परसों में जाएंगे और चूंकि जतिन दास में हुआ, जतिन दास के जो हेड टीचर उनके साथ भी बात हुई है। इनके से बात करने के बाद हाई स्कूल जो सगदत्तो हाई स्कूल है उसमें बच्चों की तादाद कम है, उसमें हम लोग इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल इंशाल्लाह बहुत जल्द, ज़्यादा दिन नहीं लगेगा, वो इंशाल्लाह बहुत जल्दी चालू होगा। एक ज़मीन आप लोगों को पता है कि सलमिया स्कूल के नाम से पुल बगान में भी है, इंशाल्लाह उस ज़मीन का भी इस्तेमाल किस तरह हमारे कमट्टी में आने वाली नस्लें जो बेहतर तालीम हासिल कर सके उसको किस तरह किया जाएगा इसके ऊपर भी बात हो रही है। आज का जो इफ्तार था कमट्टी डेवलपमेंट सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी जनाब अनिसुर रहमान उर्फ गुड्डू साहब के नेतृत्व में मदन मित्रा के सरपरस्ती में आज जो कमट्टी के कुछ बिजनेसमैन थे, टीचर्स थे और जो कुछ सामाजिक कारकुन थे, ये किसी पॉलिटिकल बैनर के तले नहीं, जस्ट ये एक सोशल वर्कर के बैनर तले हुआ है। ये कौमी एकजहती का और भाईचारे का मिसाल कमट्टी से उठता है और पूरे मगरबी बंगाल के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान में इसकी मिसाल पेश की जाएगी, क्योंकि एक तरफ चेयरमैन गोपाल साहा, एक तरफ प्रेसिडेंट सोम मित्रा, एक तरफ CIC अरिंदम होमी कप्पा, एक तरफ CIC मेघना मित्रा और वहीं पर रेशमा जहां अफसाना खातून, किस तरह से कौमी एजेंसी और भाईचारे का मिसाल पेश किया जाता है ये कमरट्टी से लोग सीखे और पूरे मगरबी बंगाल में इसकी मिसाल पेश की जाएगी। अभी जिस तरह से फिरका वाराना तौर पर जाति धर्म में लोगों को बांटा जा रहा है, मगर दूसरी तरफ हमारी नेत्री ममता बनर्जी, चाहे हमारे नेता मदन मित्रा जी, इस अवतार पार्टी के जरिए ये लोगों को पैगाम देना चाहते हैं कि इस अवतार पार्टी में हमारे हिंदू भाई, बंगाली भाई, मुस्लिम, तमाम समुदाय के लोग इसमें शामिल होते हैं और ये एक पैगाम देते हैं कि हमारा हिंदुस्तान यूनिटी पे चलता है, डेमोक्रेसी पे चलता है, डिवाइड एंड रूल।